हेलो दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि आपका जो फ़ोन जब पुराना हो जाता है तो स्पीकर जो ग्रिल होती है उसमें आवाज़ कम आने लगती है। तो स्पीकर जो ग्रिल होती है उसके जो स्पीकर होते हैं उनके पास ऊपर एक फ़िल्म सी चढ़ी रहती है, जैसे में देख सकते हैं आप। तो उसकी वजह से क्या है, धीरे-धीरे इस पे डस्ट जम जाती है और आपकी स्पीकर की जो आवाज़ है बहुत स्लो हो जाती है। तो आपको क्या करना होता है, इस पिन से ये ऐसी पिन ले लें, आल पिन से, और इधर से यूँ करके यहाँ से यूँ इसमें से यूँ इस पिन को थोड़ा धीरे धीरे करके और इससे निकाल दें। तो इससे आपकी आवाज़ बहुत तेज़ हो जाएगी। जैसे ये फ़ोन 3 साल पुराना है और इसकी आवाज़ देखिए।